फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल उत्कर्ष नर्सिंग लाइव क्लासेज में। आई होप सभी अच्छे होंगे। एंड आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है हार्ट साउंड के बारे के अंदर। ठीक है, सो लास्ट क्लास में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं काफ़ी कुछ पोर्शन, तो आज की क्लास को हम कंटिन्यू करते हैं हार्ट साउंड से। एंड उम्मीद करता हूँ लास्ट क्लास में आपको काफ़ी कंटेंट समझ आया होगा। सो वहाँ से अगर कोई डाउट्स होता है पूछ लीजिएगा, क्योंकि जो अब की क्लास रहने वाली है वो उसी के बेसिस पे रहेगी। सो आपको क्या करना है, उस क्लास को पहले देखना है, देन इस क्लास को आपको ऊपर क्या करना है, मूव करना है, ताकि अच्छे से समझ आ जाएगा। क्योंकि हार्ट साउंड होंगी वो लास्ट क्लास की क्लास पर डिपेंड है। तो शुरू करते हैं। आज की क्लास के अंदर इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान देना सभी, हार्ट साउंड के बारे के अंदर। ओके, हार्ट साउंड क्या होती है? हार्ट साउंड कि जो हार्ट की आपकी मैकेनिकल एक्टिविटी होती है, एक मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट प्रोड्यूस सम साउंड्स, जिनको हम बोलते हैं हार्ट साउंड। वो कौन कौन सी होती है? मेजरली गाइस ये 4 टाइप की हार्ट साउंड देखने को मिलती हैं, जो कि यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है एग्जाम के अंदर। क्वेश्चन कैसे बनता है वह भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो को फर्स्ट से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है। ठीक है, एंड लाइक एंड शेयर, अपने दोस्तों को क्लास को शेयर जरूर कर देना, ताकि उनको भी इन क्लास से नॉलेज मिल सके एंड इनको भी बेनिफिट मिल सके। ठीक है, यहाँ पे आपको जितना भी कंटेंट मिल रहा है वो ऑलरेडी फ्री था एंड अभी भी फ्री है, इन फ्यूचर भी कोशिश करेंगे अगर आपका सपोर्ट अच्छा रहा तो। सो गाइज शुरू करते हैं आज की क्लास में हार्ट साउंड के बारे में। तो सबसे पहले इसकी सिंपली आप एक लाइन लिखना चाहो, मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट। तो सबसे पहले तो ये क्या होगी, आपकी हार्ट साउंड हो गई। ठीक है, इसको क्या बोला आपने? मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट, जिसकी वजह से 4 साउंड प्रोड्यूस होती है। कौन कौन सी होती है? 4 साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, शॉर्ट में लिखेंगे 4 साउंड प्रोड्यूस होती है। वो कौन कौन सी होती है गाइज? तो मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहली होती है आपकी S1, S2, S3 एंड S4। ठीक है, ये जो साउंड होती है मेजरली 4 टाइप की साउंड देखने को मिलती है। ये क्यों होती है, किसकी वजह से होती है, क्या होता है, वो हम समझते हैं। एंड कहाँ कहाँ इन्हें ऑस्कल्टेट करते हैं। आपके जो बॉडी का जो एरिया है, ठीक है, एंटीरियर पार्ट होता है चेस्ट का, उसमें कौन से एरिया पे आपको सुनाई देती है, कौन सा इंटरकोस्टल स्पेस होता है, वो सभी हम डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो के अंदर शुरू से के लास्ट तक जरूर देखना। तो फर्स्ट आता है आपका कौन सा? S1 साउंड। ठीक है, S1 साउंड। तो आइए S1 साउंड क्या होती है? तो गाइज S1 साउंड आपकी प्रोड्यूस होती है ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वाल्व। ठीक है, एक डायग्राम बना रहा हूं। ठीक है, एक डायग्राम बना रहा हूं, तो उसे आपको समझना है एंड ध्यान देना है। सामने बोर्ड पे देखो, ये डायग्राम काफ़ी सिंपली तरीके से सभी को समझ आता है, इसलिए ये डायग्राम प्रीफरेबल है। ठीक है, आप भी इससे सेम तरीके से ही ड्रॉ करना। ठीक है ना गाइस, यहाँ पे आपको पता होता है ये जो वाल होते हैं इन्हें आप कहते हो एवी वाल। ठीक है, एवी वाल का मतलब होता है एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व। ठीक है, तो आप कह सकते हो ये जो वाल होता है आपका ट्राइकस्पिड वाल्व, एंड ये जो वाल होता है इसे आप कहते हो मिट्रल वाल्व। ठीक है, इन्हें आप एक वर्ड में नाम देना चाहो तो आप इन्हें कह सकते हो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व। ठीक है गाइस, ठीक है, जो कि 2 टाइप के होते हैं, एवी ट्राइकस्पिड वाल्व और मिट्रल वाल्व। गाइस समझ आया यहाँ तक? ठीक है, तो ये जो वाल्व होता है ये ओपनिंग होती है। इनकी ओपनिंग कब होती है? मैंने लास्ट क्लास में समझाया था कि जब आपके वेंट्रिकल्स ब्लड से फिल होते हैं, एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आता है, एट्रियम से वेंट्रिकल्स में ब्लड आता है, तो इनकी क्या होती है? ये एट्रियम हो गए, ये वेंट्रिकल्स हो गए, एट्रियम एंड वेंट्रिकल्स। ये मत देखिए राइट है या लेफ्ट है। ओके, तो सुनिए,
एट्रियम से अगर वेंट्रिकल्स में जब ब्लड आता है तो एवी वाल्व क्लोज होते हैं। मैंने समझाया था सिस्टोल में आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, जिसके अंदर मैंने लाइन लिखी थी क्लोजिंग ऑफ द एवी वाल्व, जिसकी वजह से आपका साउंड सुनाई देती है S1 साउंड। ठीक है, S1 साउंड। तो आप इसे क्या बोलोगे, इसको क्यों प्रोड्यूस होती है, ड्यू टू क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल दोनों एक साथ क्लोज होते हैं। अगर इनकी क्लोजिंग के अंदर थोड़ा सा भी डिफरेंस आ जाता है तो उससे बोलते हैं स्प्लिट साउंड। ठीक है, इनके बीच के अंदर क्या हो गया, गैप आ गया, हो सकता था कोई ना कोई प्रॉब्लम इसकी थी। ठीक है, रिगर्जिटेशन वगैरह की कंडीशन होती है। ठीक है, जिसकी वजह से वाल्व अपर साइड के अंदर प्रोलैप्स हो जाते हैं। ठीक है ना, तो क्या होता है, इनके बीच में स्प्लिट आती है, वो एक अबनॉर्मल चीज है, हम नॉर्मली बात कर रहे हैं। तो किसकी वजह से सुनाई दिया S1 साउंड, ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वाल्व, वो आपको सुनाई देती है S1 साउंड। ठीक है, सिंपली याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। S2 साउंड क्यों सुनाई देती है, अगर आपके जो सेमिलुनर वाल्व होते हैं, ठीक है, यहाँ पे बनाता हूँ, ये सेमिलुनर वाल्व कहाँ प्रेजेंट होते हैं, आपके एरोटा में एंड पल्मोनरी आर्टरी में। ठीक है ना गाइस, यहाँ पे और यहाँ पे। तो क्या हुआ, अगर ये वाल्व क्लोज है, अगर ये वाल्व ओपन है तब तो कोई साउंड नहीं बनेगी, लेकिन अगर ये वाल्व बंद हो जाते हैं, किसकी वजह से, बैकफ्लो की वजह से। तो मैंने बोला था प्रोटोडायस्टोल के अंदर आपके क्या होते हैं, सेमिलुनर वाल्व क्या होते हैं, क्लोज होते हैं, जबकि आपके इजेक्शन पीरियड में सेमिलुनर वाल्व खुल रहे थे। आया समझ में, इजेक्शन पीरियड में सेमिलुनर वाल्व ओपन हुए थे, लेकिन उसकी नेक्स्ट स्टेप क्या थी, डायस्टोल, जिसकी वजह से बैकफ्लो जा रहा था एंड ये वाल्व क्या हो गए थे, क्लोज हो गए थे। तो क्या हम लिख सकते हैं S2 साउंड क्यों बनती है, ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वाल्व। किसकी वजह से सुनाई दिया गाइस, ये ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वाल्व। यहाँ पे आपका T1 और M1 होता है, यहाँ पे आपका A2 एंड P2 होता है। ठीक है ना, ये आपको ध्यान होना चाहिए। नाउ S3 साउंड क्यों सुनाई देती है, हमने लास्ट क्लास में बोला था कि जब ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल में आता है तो वो ब्लड, एक बात बताओ आपको, अगर किसी फोर्स से, किसी ऊंचाई से ब्लड को डालते हो नीचे तो वो साउंड करता है ना, किसी सरफेस एरिया के कांटेक्ट में आते ही। तो वैसे ही जब ये ब्लड आपकी मायोकार्डियम के कांटेक्ट में आता है, जिसकी वजह से ये क्या होता है, एक साउंड, एक मायोकार्डियम के अंदर एक क्या होती है, वाइब्रेशन कोज होता है, जिसकी वजह से आपको S3 साउंड सुनाई देती है। किसकी वजह से, वाइब्रेशन ऑफ मायोकार्डियम। तो क्या मैं लिख सकता हूं, ड्यू टू रैपिड फिलिंग। तो क्या होता है, इसकी वजह से वाइब्रेशन इन मायोकार्डियम। यहां तक सभी को क्लियर है ना गाइस। अब S3 साउंड, S3 साउंड का एक और नाम होता है जिससे आप कह सकते हो वेंट्रिकुलर गैलप साउंड। कौन सा, वेंट्रिकुलर गैलप साउंड। कैसे मैं समझाता हूं, इससे आप एक और नाम देते हो वेंट्रिकुलर गैलप। क्वेश्चन पूछता है एग्जाम के अंदर वेंट्रिकुलर गैलप साउंड। ठीक है, यहाँ पे जो साउंड बनती है उससे आप कहते हो लब साउंड, एंड यहाँ पे जो साउंड बनती है उससे आप कहते हो डब साउंड। ओके, एंड यहाँ पे जो साउंड बनती है उससे आप कहते हो टा। तो S1, S2, S3 जहाँ पे ऑस्कल्टेट होती है तो तीनों को आप कह सकते हो ना, लब डब टा। तो यहाँ पे S3 का अगर इन तीनों का कॉम्बिनेशन बनाओगे तो लब डब टा साउंड बनती है। कौन सी, लब डब टा साउंड सुनाई देती है। ठीक है ना गाइस, S1 S2 की वजह से लब डब, सिंपली। अब S1 जो साउंड होती है इसको हम बाद में समझते हैं, इनको भी ध्यान से देखते जाओ। जो S1 जो साउंड होती है, ये जो आपकी S1 साउंड होती है, किसकी वजह से ऑस्कल्टेट करते हैं, S1 S2 साउंड होती है उसको आप ऑस्कल्टेट करते हो
किसकी सहायता से, स्टेथोस्कोप की सहायता से। लिख लेना सामने, दोनों के सामने, किसकी वजह से ऑस्कल्टेट कर पाते हो, तो यहाँ पे लिखना दोनों का, ऑस्कल्टेट बाई स्टेथोस्कोप। कौन से पार्ट से, डायफ्राम से। डायफ्राम वाला पार्ट कौन सा होता है, जिसको आप नॉर्मली प्लेस करते हो, ठीक है। बेल पार्ट अलग होता है, डायफ्राम पार्ट अलग होता है, ठीक है ना। तो ये नॉर्मली ये सुनाई देती है, ठीक है। क्वेश्चन बनता है किसकी वजह से सुनाई देती है, क्वेश्चन बनता है ये वाला, ठीक है ना। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लिखे हैं सामने ओनली क्वेश्चन है। एंड इसमें ये जो क्वेश्चन बनता है वेंट्रिकुलर गैलप। वेंट्रिकुलर गैलप क्यों बोला मैंने, क्योंकि वाइब्रेशन किस में हो रहा है गाइस, वेंट्रिकुलर मायोकार्डियम के अंदर वाइब्रेशन कोज हो रहा है, जिसकी वजह से ये साउंड सुनाई देती है, इसीलिए इसको नाम बोला गया है S3 साउंड। ये जो साउंड होती है S3 के बारे के अंदर आप एक दो बातें और लिख लीजिएगा। S3 साउंड होती है, ये फिजियोलॉजिकल साउंड होती है, फिजियोलॉजिकली ऑस्कल्टेट अप टू 30 to 50 ईयर्स तक। हाँ क्लियर ना, मतलब कि 30 से 50 साल तक की एज तक अगर ये सुनाई देती है तो नॉर्मल साउंड है। आफ्टर 50 ईयर्स, ये क्वेश्चन आ चुका है एम्स के अंदर, आफ्टर 50 ईयर्स ये जो साउंड होती है पैथोलॉजिकल मानी जाती है, पैथोलॉजिकल मानी जाती है, ठीक है। एक और क्वेश्चन बनता है S3 साउंड के बारे में। इसको जो आप ऑस्कल्टेट करते हो, ऑस्कल्टेट करते हो वो किसकी सहायता से करते हो, बेल पार्ट ऑफ स्टेथोस्कोप, बेल पार्ट ऑफ स्टेथ, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन है गाइस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछो ये क्वेश्चन है एंड ये एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, समझ लीजिए, गोल्डन पॉइंट है आज की क्लास के। ओके, अब इसके अंदर जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है गाइस वो आता है, देखो एक दो नाम और बताता हूँ मैं आपके इन साउंड्स के, ठीक है। मैंने क्या बोला, S1 साउंड के बारे में और लिखना कुछ चीजें। S1 साउंड होती है, ये कैसे सुनाई दी आपको, क्लोजर ऑफ एवी वाल्व के नाम से। तो क्लोजर ऑफ एवी वाल्व मतलब कि क्या हुआ, सिस्टोल की वजह से क्लोज हुआ, सिस्टोल की वजह से क्लोज हुआ, तो जिसे क्या बोलते हैं, प्री सिस्टोलिक साउंड। लिखना S1 साउंड के बारे में कुछ एक्स्ट्रा बातें, प्री सिस्टोलिक साउंड इसका नाम होता है, आल्सो नोन एज, S1 साउंड के बारे में बात कर रहे हैं, इसको आल्सो नोन एज प्री सिस्टोलिक, क्यों, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है। एंड या फिर दूसरा नाम इसका होता है एंड डायस्टोलिक साउंड। ट्रेंड में क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि एवरी ईयर कुछ न्यू आता है, ठीक है। इस बार ये ना आकर के आपसे नाम पूछ ले कि S1 साउंड का दूसरा नाम क्या होता है, आपको करना है प्री सिस्टोलिक साउंड या फिर एंड डायस्टोलिक साउंड। सिंपली है यार, प्री सिस्टोलिक मतलब कि कॉन्ट्रैक्शन वाली स्टेज आने वाली है, कॉन्ट्रैक्शन होगा जिसकी वजह से जो साउंड बनने वाली है वो कौन सी बनने वाली है, S1 साउंड बनने वाली है। एंड इसके बाद S2 साउंड होती है, इसका जस्ट अपोजिट होता है। ये किसको इंडिकेट करती है, आपके एंड मतलब कि क्या हुआ, क्लोजर ऑफ सेमिलुनर, मतलब कि कौन सी स्टेज थी गाइस, प्रोटोडायस्टोल। प्रोटोडायस्टोल मतलब कि क्या हुआ था, सिस्टोल तो खत्म हुआ था एंड सिस्टोलिक और डायस्टोल शुरू हो गया था, तो क्या बोल सकते हैं, इसका जस्ट अपोजिट इसे नाम दीजिए आप, कौन सा वाला लिखना इसका, एंड सिस्टोलिक, या फिर आप कह सकते हो प्री डायस्टोलिक साउंड, प्री डायस्टोलिक साउंड, ठीक है। क्लियर ना यहाँ तक, ओके। नाउ फाइनली हम S3 के बारे में बात कर चुके हैं, S3 के बारे में बात कर चुके हैं। अब जो इसके बाद जो हमारा आता है S4 साउंड आती है। देखो S3 में अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले इसको ऑस्कल्टेट करने के लिए पोजीशन कौन सी देते हैं, तो आप राइट आंसर करना लेफ्ट लैटरल डेक्यूबिटस। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेफ्ट लैटरल
डेक्यूबिटस, ठीक है, ये पोजीशन देते हैं किसको ऑस्कल्टेट करने के लिए, S3 साउंड को। देन उसके बाद स्किन के ऊपर बेल पार्ट को प्लेस किया जाता है जो कि एक डायफ्राम की तरह एक्ट करता है। स्किन आपकी डायफ्राम जैसे एक्ट करती है क्योंकि वो वहाँ पे जाके अपनी ग्रिप बना लेता है एंड आप इजीली ऑस्कल्टेट कर पाते हो। इनका प्लेसमेंट क्या होता है वो हम अलग से डिस्कस करेंगे भी साथ में ही, लेकिन जो इनकी डिटेल्स है ये आपको यहाँ पे समझ आ रही है, ठीक है ना। तो ये तीनों साउंड के बारे में आपको ये पता चल चुका है। अब जो आता है इसके बाद आता है आपका S4 साउंड, ठीक है ना गाइस, S4। तो मैं इसे हटा रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप इसके बारे में देख सकते हैं। नाउ हम जाने वाले हैं S4 साउंड के बारे में। S4, तो S4 साउंड कहाँ और किसकी वजह से सुनाई देती है, तो हमने लास्ट क्लास में बताया था आपको कि जो एट्रियल जो सिस्टोल करता है, क्यों सिस्टोल करता है, क्योंकि उससे कितना ब्लड भरना होता है वहाँ पे, पूरा 120 ml। देन उसी के बाद तो 70 ml इजेकुलेट होगा, वहाँ से है बाहर निकलेगा। तो S4 साउंड सुनाई देती है वो आपकी ड्यू टू एट्रियल सिस्टोल की वजह से सुनाई देती है, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्यों सुनाई देती है, एट्रियल सिस्टोल की वजह से सुनाई देती है। इससे नॉर्मली ऑस्कल्टेट नहीं किया जाता है नॉर्मल पर्सन के अंदर, ठीक है। तो उससे आप नॉर्मली ऑस्कल्टेट नहीं कर सकते हो किसी नॉर्मल पर्सन के अंदर। अगर ये आपको ऑस्कल्टेट होती है तो ये पैथोलॉजिकल साउंड होती है, क्योंकि इसको आप सुन नहीं सकते ओनली फोनोकार्डियोग्राम की सहायता से। इसका जैसे ईसीजी का ग्राफ होता है वैसे आप इसे देख सकते हो। तो इसको जनरली सुना नहीं जाता है एंड ओनली ग्राफिकल प्रेजेंटेशन की सहायता से इसे देखा जाता है। एंड जो इसमें जो साउंड कब प्रोड्यूस होती है, तो जो आपकी फर्स्ट साउंड होती है जस्ट उससे पहले जो साउंड बनती है कौन सी वाली, S4 साउंड। एंड जो यहाँ पे जो साउंड आती है वो कौन सी आती है, टा ला डब। क्योंकि मैंने बोला जस्ट अभी जो ये सुनाई कब देती है, फर्स्ट थर्ड साउंड से। S1 S2 ये S4 किससे पहले सुनाई दिया, S1 से पहले, ठीक है। अगर ये सुनाई देती है मतलब कि इसका जो साउंड का दूसरा नाम होता है, इससे आप कहते हो क्या, एट्रियल गैलप साउंड भी बोलते हैं। दूसरा नाम सुन लीजिए, एट्रियल गैलप भी साउंड बोलते हैं, इसे आल्सो नोन एज एट्रियल गैलप साउंड, ठीक है। और अगर इसके अंदर सुनिए ध्यान से, अगर इसके अंदर चारों हर्ट साउंड सुनाई देती है तो उसे क्या बोलते हैं, क्वाड्री गैलप साउंड, QUA क्वाड्रिपल गैलप। तो उसमें कौन सी साउंड सुनाई देती है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है क्वाड्रिपल गैलप साउंड सुनाई देती है तो साइन का नाम क्या होता है, तो आप उससे इसके अंदर साउंड कौन सी होती है पहले सुनिए, लब डब टा टा। अगर आपको ये साउंड सुनाई दे रही है तो इस साइन का जो नाम होता है आप उसे बोलते हो हेलो, गुड बाय, टाटा। ये इसका नाम होता है, हेलो गुड बाय टाटा। साइन कहाँ देखने को मिलता है, अगर S4 साउंड सुनाई देती है तो मतलब कि अब वो इंसान निकलने वाला है, उसकी उम्र पूरी होली है भाई साहब, तो अब वो उसमें ये साउंड यही इंडिकेट करती है। तो अब आपको साउंड के बारे में तो मैंने समझा दिया क्यों बनती है। अब आपको साउंड के साथ में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ, उससे आप सुनना ध्यान से। तो नॉर्मली तो S4 तो सुनाई नहीं देती है, तो नॉर्मली का तो S4 का तो हम अभी जिक्र नहीं करने वाले हैं, ठीक है। अब जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो सुनते जाना, S1 S2 S3 ये जो साउंड होती है लो पिच होती है एंड ये भी लो पिच होती है, ठीक है, लो पिच होती है। एंड इसके अंदर ये जो साउंड होती है, क्वालिटी बात कर रहा हूँ, सॉफ्ट होती है, ये भी सॉफ्ट होती है, जबकि ये जो साउंड होती है वो हाई पिच साउंड होती है, ठीक है ना गाइस। और ये जो साउंड सुनाई देती है प्रोलॉन्ग टाइम के लिए सुनाई देती है,
ठीक है, ध्यान से सुने इनके बारे में, क्या पता एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए। और ये जो शार्प होती है, थोड़ी सुनने में चुभती है, शार्प होती है, ठीक है ना। तो इनकी क्या है, इन साउंड्स की ये थोड़ी सी क्वालिटीज हैं, इनके कैरेक्टर हैं। तो ये कैसी होती है, ध्यान रखना, S1 S3 लो पिच होती है, सॉफ्ट होती है, ये याद भी नहीं रहता कोई बात नहीं। ये हाई पिच होती है, शार्प होती है। अब इनके जो एरियाज होते हैं वो कहाँ कहाँ ऑस्कल्टेट कर सकते हैं वो हम अभी ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो देखो अब इनके बारे में एक और डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ मैं, ओके ना गाइज। तो मैंने लेक्चर की स्टार्टिंग के अंदर भी आपको एक स्टर्नियम का डायग्राम बनाया था, है फिर से तो नहीं बनाने वाला, ओके ना। तो मैंने यहाँ पे समझाया था आपको 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8। यहाँ पे हम जो डिस्कस करेंगे ये क्या है, इंटरकोस्टल स्पेस, ठीक है। ये रिब्स है जो इनके बीच का जो स्पेस होता है इंटरकोस्टल स्पेस कहते हैं। ये फर्स्ट इंटरकोस्टल, ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, 7, ओके ना गाइस। इतनी हमारे को जरूरत पड़ने वाली है। हम जो डिस्कशन करने वाले हैं यहाँ पे, हम जो यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं इसमें से ये आपको समझ आ चुका होगा इंटरकोस्टल स्पेस के बारे में, मतलब कि हम जो बोलेंगे इन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सुनो ध्यान से, हम यहाँ पे एक ये सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस हुआ दोनों का, दोनों साइड से, ठीक है। यही काम आने वाले हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, 7, ओके। ये आपके हार्ट का कुछ इस तरीके से डायग्राम होता है, 2 3 4 1 2 3 4 5, ओके। आपका हार्ट कुछ इस तरीके से प्लेस होता है और यहाँ से जो आपका इस साइड में तो आता है क्या, एओर्टा। अभी मैं समझाऊंगा कैसे, ये मैं क्यों बना रहा हूँ इस तरीके से। जबकि आपका जो पल्मोनरी आर्टरी होती है ओरिजिनेट तो होती है हार्ट से ही, लेकिन वो राइट साइड में ना जाके यहाँ पे लेफ्ट पे ही रह जाती है, ठीक है। सुनिए क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, यहाँ पे आपको ये समझाना चाहूँगा कि जो हार्ट की जो साउंड होती है वो कौन से इंटरकोस्टल स्पेस पे सुनाई देती है। ऑस्कल्टेट एरिया की बात करेंगे हम यहाँ पे, एरियाज। तो सबसे पहले हम लिखना चाहेंगे S1 साउंड, S2, S3 एंड S4। S1 साउंड जो आपकी होती है वो होती है कौन सी, जो आपके वाल्व कौन से होते हैं, AV वाल्व की वजह से सुनाई देती है, जिसके अंदर हम यहाँ पे दो तरीके के डिस्कस करते हैं, ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल, ठीक है। एंड इसमें भी आप दो तरीके से डिस्कस करेंगे, कौन सा, एरोटिक वाल्व और पल्मोनरी। तो इन्हीं की बात करेंगे। इसमें तो आपके आगे T1, M1 और इसमें आ जाएगा A2 और P2। इनका तो कोई एरिया भी नहीं बनेगा, क्योंकि मैंने बोला ये तो नॉर्मली सुनाई नहीं देती है, एंड ये होती है वो रैपिड फिलिंग की वजह से सुनाई देती है। तो इसको तो हम हटा देते हैं। तो अब हमारे पास क्या क्या एरियाज बचे हैं, ट्राइकस्पिड कहाँ सुनाई देगी और मिट्रल कहाँ, एरोटिक कहाँ, पल्मोनरी कहाँ पे। तो सुनिए ध्यान से, जो आपकी ट्राइकस्पिड वाल होती है ये आपका राइट साइड माना जाता है एंड ये आपका लेफ्ट साइड माना जाता है। क्लियर यहाँ तक। ट्राइकस्पिड वाल आपकी सुनाई देती है राइट साइड के अंदर, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, राइट एक्सटर्नल मार्जिन के सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे, जबकि जो नॉट ट्राइकस्पिड आपकी होती है A2 एरोटिक वाल
और यहाँ पे सुनाई देती है आपकी P2 मतलब कि पल्मोनरी। क्यों? क्योंकि हमने जो यहाँ से निकाला है ये तो एरोटा है एंड जो आपका पल्मोनरी वाला, तो जो आपका जो एरोटा होता है आपको पता होता है ये इस तरीके से निकल के यू कर्व तो बनाता है, जबकि पल्मोनरी आर्टरी होती है वो सीधी यूं निकल जाती है। तो इसी की वजह से ये जो कर्व बनेगा, ये जो फर्दर आगे जाएगा, ये जो कर्व बनेगा ऐसे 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 होके आर्च ऑफ एरोटा बनाएगा ना बाद में जाके, ठीक है ना गाइस। इसीलिए ये थोड़ा राइट साइड से होके निकलता है, जिसकी वजह से ये जो साउंड बनती है ये राइट साइड में बनती है, राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे, एंड जो पल्मोनरी साउंड बनती है वो लेफ्ट। कंफ्यूजन यही होता है एग्जाम के अंदर, क्वेश्चन पूछ चुका है एग्जाम के अंदर ट्राइकस्पिड वाल्व कहाँ सुनाई देती है, तो आप लिखना राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। कहाँ पे लिखोगे? राइट साइड में सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस या फिर एक्सटर्नल मार्जिन के ऊपर, ठीक है ना गाइस। ये इंपॉर्टेंट है, राइट साइड सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, सॉरी इसकी बात कर रहे हैं नॉट ट्राइकस्पिड की, ये वाला है A2, क्योंकि इसके बाद में बात करेंगे राइट साइड के अंदर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर आप सुनते हो एरोटिक एरोटिक साउंड, जबकि लेफ्ट साइड के अंदर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे आप सुनते हो पल्मोनरी वाल्व। ध्यान रखना, क्योंकि कंफ्यूजन ये होता है राइट साइड में होता है आपका थोड़ा सा राइट वाला पार्ट, लेकिन जस्ट अपोजिट है, लेफ्ट साइड में पल्मोनरी, राइट साइड में एरोटिक, क्योंकि ये कर्व बन के जाता है। ट्राइकस्पिड कहाँ सुनते हो आप? सेम कंडीशन होती है, जो आपका P2 होता है इसी के लेवल में आप ट्राइकस्पिड साउंड सुनाई देती है आपकी, ये वाली। तो आप सुनाई देती है ये आपको लेफ्ट साइड के अंदर फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे, फोर्थ साइड लेफ्ट साइड में फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस या फिर लेफ्ट एक्सटर्नल मार्जिन, जो कि फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे होती है, जस्ट यहाँ पे। क्या हम ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ पे? बिल्कुल ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी सुनाई देगी T1 साउंड, ठीक है। एंड जबकि आपकी M1 होगी वो आपकी मिड के अंदर सुनाई देगी। कहाँ पे? मिड के अंदर। तो जो मिड क्लेविकुलर लाइन होती है, सुनिए ध्यान से, ये एंटीरियर हो गया, मतलब ये आपका जस्ट नियर एक्सटर्नल, ये मिड क्लेविकुलर लाइन होती है, जो आपका ये क्लेविकल बोन होती है, इसकी मिड वाली लाइन को होती है मिड क्लेविकुलर लाइन। तो जो आपका निप्पल होता है, जो आपके निप्पल्स होते हैं, वहाँ पे जस्ट उसके बिलो द निप्पल आपको एक साउंड सुनाई देती है, जिसको आप कहते हो मिट्रल वाल्व की जो क्लोजिंग होती है, इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं ना हम, क्योंकि तो मिट्रल वाल्व और ट्रैकिसिटी वाल्व आप अलग अलग कहाँ सुन सकते हो वो आपको यहाँ पे पता चलेगा। तो मिट्रल वाल्व मतलब कि मिट्रल वाल्व की क्लोजिंग की वजह से कौन सी साउंड बनती है गाइस, तो इससे आप कह सकते हो ये M1 साउंड। तो ये कहाँ सुनाई देती है? लेफ्ट साइड के अंदर मिड क्लेविकुलर लाइन में, लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन। इंटरकोस्टल स्पेस कौन सा होगा? तो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे आपको जो सुनाई देती है वो होती है आपकी मिड क्लेविकुलर लाइन। यहाँ पे इसी बीट का नाम होता है अपाइकल बीट, या फिर इससे ही आप नाम देते हो अपाइकल पल्स। एडल्ट में जो सुनाई देती है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे, जबकि बच्चों में सुनाई देती है फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे। क्वेश्चन पूछ चुका है एग्जाम के अंदर बहुत बार, तो ये आपको समझ में आना चाहिए कि कौन से साउंड कहाँ पे सुनाई देती है, ठीक है ना गाइस। यहाँ पे आपको साउंड समझ आ चुकी है। अब जो इसका जो एनाटॉमी का जो कार्डियोस्कोप सिस्टम है वो पार्ट कंप्लीट है। ईसीजी की क्लास आपकी रिमेनिंग है, तो ईसीजी यहाँ पे समझना थोड़ा मुश्किल है, उसके लिए डिजिटली हम कोशिश करेंगे बनाने की। तो ईसीजी पार्ट एक अलग से चैप्टर है, उसको हम बाद में देखेंगे। तो एनाटॉमी का कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पार्ट कंप्लीट है, उसका MSN डिजीज पोर्शन हम शुरू करेंगे जल्द ही।
सो आज के लिए इतना ही, ये कंप्लीट है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, ठीक है। कोई डाउट्स होता है पूछ सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर क्वेश्चन आएंगे एग्जाम के। आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू गाइज, थैंक यू सो मच।